हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल हैशटैग ब्यूटी। मैं हूं पूजा राणा। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। जैसे कि हम सबको पता है कि लॉकडाउन की सिचुएशन चल रही है कोरोना के चलते हुए। तो आपको क्या करना है, घर पे ही रहना है और ये काढ़ा आपको पीना है। अगर आपको कोई भी सिम्टम्स है, लग रहे हैं, यानी कि सर्दी है, खांसी है, कॉमन फ्लू है, कुछ भी है, तब भी आप इस काढ़े को यूज़ कर सकते हैं, जिसको हम डेकोक्शन भी बोलते हैं और गुजराती में हम इसको बोलते हैं उकाड़ा। सो मेरी मम्मी ने मुझे सजेस्ट किया है कि इस काढ़े से काफ़ी हद तक आपको राहत मिल सकती है। ये काफ़ी रिलीफ देने वाला काढ़ा है, उकाड़ा है, जो भी आप बोल रहे हैं वो बोलते हैं वो। इसको डेकोक्शन भी बोलते हैं। सो ये डेकोक्शन में जैसे कि यहाँ पे सभी इंग्रेडिएंट्स घर पे ही अवेलेबल है। अगर नहीं है तो आपको उसको स्किप करना होगा, बाहर नहीं जाना है क्योंकि लॉकडाउन की सिचुएशन है। इसीलिए आपको नहीं जाना है, आपको घर पे ही ये काढ़ा बनाना है और यूज़ करना है, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी सर्दी है, खांसी है, कफ है या कुछ भी नॉर्मल फ्लू के लक्षण है, अब हम जैसे कि बाहर जाने से डरते हैं, हमें नहीं जाना है बाहर और घर पे ही इसको क्योर करना है, तो आप इसे घर पे ही क्योर कर सकते हो जस्ट बाय दिस ऑल इंग्रेडिएंट्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं। सो पहले यहाँ पे मैंने लिया हुआ है पुदीने के पत्ते, जो अप्रोक्सीमेटली मैंने लिए हैं 8 to 10 लीव्स। यहाँ पे मैंने धो के इसको अच्छे से धो देना है पहले, फिर हमको ये यूज़ करना है। देन मैंने यहाँ पे लिया हुआ है 1 चम्मच हमको अजवाइन लेना है यहाँ पे। देन यहाँ पे हमने लिया हुआ है 2 दालचीनी, हम इसको तज भी बोलते हैं, दालचीनी लेना है। इसके मतलब आपको 2 पीसेस लेना है। देन यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है इलायची। यहाँ पे हमने 2 इलायची ली हुई है विद द एनवेलप, ओके। देन जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है ब्लैक पेपर, जिसको हम काली मिर्च भी बोलते हैं, काड़ा मरी। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है 1/2 टीस्पून यहाँ पे लेना है, ठीक है। देन नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो है सौंफ, जिसको हम वरियाड़ी भी बोलते हैं, सौंफ है, ठीक है। फिनेल सीड्स आपको लेना है यहाँ पे। अप्रोक्सीमेटली मैंने यहाँ पे लिया है 1 चम्मच, मतलब एक चम्मच ही आपको इसे यूज़ करना है। देन 2 से 3 लौंग लेने हैं। तुलसी जैसे कि आप सभी जानते हैं तुलसी के कितने सारे फायदे हैं। ये काफ़ी अच्छी रहती है सर्दी खांसी में, ठीक है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, अवेलेबल होगी है आपके घर पे। एंड देन 2 इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे ली हुई है, जो कि है कद्दूकस किया हुआ अदरक। एंड नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हल्दी। अगर हल्दी जो फ्रेश हल्दी अवेलेबल नहीं है तो आप इसको पाउडर फॉर्म में जो आती है हल्दी, वो भी आप इसे ले सकते हो, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स घर पे ही अवेलेबल है। अगर नहीं है तो फिर फिर से बता रही हूँ, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लॉकडाउन की सिचुएशन है, इसलिए। सो ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें लेना है, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले हमको यहाँ पे पानी को उबालना होगा और अच्छे से जब पानी उबल जाए तो सभी इंग्रेडिएंट्स इसमें हम डाल देंगे। इसको हम अच्छे से छान लेंगे। ओके, हमारा काढ़ा रेडी हो गया है। आप पीजिए और शेयर कीजिए अपना रिव्यू। ये कड़वा नहीं लगेगा आपको क्योंकि इसमें कुछ भी नीम वगैरह कुछ डाला हुआ नहीं है, तो ये आपको अच्छा मतलब टेस्ट प्रोवाइड करेगा। इसमें फेनल सीड्स भी है, इसमें एनाथोल भी है, आपका माउथ जो है उसको फ्रेश करेगा, आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। सो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। आपको कोई भी वायरल इन्फेक्शन है तब भी आपको ये काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा और कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। सभी की सभी इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे नेचुरल ही यूज़ की हुई है। सो ये इसको आप आराम से यूज़ कर सकते हो। सो ये डेकोक्शन आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगा, ये आपकी इम्यूनिटी का काफ़ी हद तक बूस्ट भी करेगा। सो आपको इसे गर्म ही पीना है, इसको ठंडा मत होने दीजिएगा। और अगर आप चाहे तो इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो एट द लास्ट। अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप इसमें हनी भी ऐड कर सकते हो, सो टेस्टी भी हो जाएगा।
और ये इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट भी करेगा, सो काफ़ी अच्छा है। कोई भी किसी भी तरह का आपको वायरल इन्फेक्शन है, आपको कफ है, कफ की प्रॉब्लम है, सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है और हम बाहर जाने से डरते हैं, तो तभी ये काढ़ा आपके लिए एक ब्लेसिंग रहेगा। आप इसे पी सकते हो घर पे ही, और आपकी जो नॉर्मल फ्लू है, सर्दी खांसी है, वो आप इसे आराम से क्योर कर सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकॉन। सो मेरे काफ़ी ज़्यादा वीडियो इम्यूनिटी रिलेटेड भी आते जाते रहते हैं, तो आप इसे सब्सक्राइब करना।